Hi everybody, this is the first class of tens and it is going to be starting the series of tens. So in this class, I will be teaching you present simple tense. So let's get started. So I've just started this series of tens and each and every video I will be sharing with each and every tenses. So in this class I'm gonna teach you present simple tense. So present simple hota kya hai, aise sentences that we speak on daily basis, like daily base ko ya fir daily routine ko explain karane ke liye we can simply use this tense. So let's get started. So isko samajhne ke liye we have to learn first helping verb or present simple tense and the main verb as well. So first we talk about helping verb or present simple tense ki jo helping verb hai, that is do and does. And you also have to remember one more thing, hum do and does simple sentences mein use nahi karte. We can only use do and does in negative sentence or in interrogative sentence. Okay, so talking about main verb, so in present simple tense we use first form as well as fifth form. First form example can be go, take, teach and observe. Examples of fifth form can be goes, takes, listens, teaches. So these are the examples of first form and fifth form. So now we are going to learn how to make simple sentences. It means agar aapko apne daily routine ko samjhana hai simple words mein, so you need this tense. Aapko is tense ki zarurat pad sakti hai. So here I am going to start. सिंपल सेंटेंस बनाने के लिए हमें वी हैव टू लर्न सम फॉर्मूलाज, दैट इज आई वी यू दे के साथ हमें फर्स्ट फॉर्म का यूज करना है. लाइक आई विल ऑल्सो बी टेलिंग यू सम एग्जाम्पल. और ही शी इट और किसी थर्ड पर्सन नेम के साथ वी हैव टू यूज फिफ्थ फॉर्म. फिफ्थ फॉर्म मीन्स टेक्स, टीचेस, गोज, लाइक दैट. ओके, एग्जाम्पल आई कैन से मैं जाता हूँ, इंग्लिश वुड बी आई गो. मैं खाता हूँ, आई ईट. मैं पढ़ाने के लिए जाता हूँ, आई गो टू टीच. वो आते हैं, दे कम. सो अगर हम आई वी यू दे का यूज कर रहे हैं, सो विद देम हमें यूज करना पड़ेगा फर्स्ट फॉर्म का. इवन इफ वी आर यूजिंग ही, शी, इट और नेम, सो इस सिचुएशन में हमें यूज करना पड़ेगा फिफ्थ फॉर्म का. फॉर एग्जाम्पल वो क्लास लेने के लिए आती है, शी कम्स टू टेक क्लास. वो मुझसे बात करती है, शी टॉक्स टू मी. वो मुझसे बात नहीं करता है, सो दैट इज अ नेगेटिव सेंटेंस. अभी इसको हम बनाना सीखते हैं. सो दिस इज हाउ वी कैन मेक सिंपल सेंटेंसेस ऑफ प्रेजेंट सिंपल टेंस. हमें सिर्फ ये फॉर्मूलाज को लर्न करना है एंड वी कैन मेक इजिली सेंटेंसेस ऑफ सिंपल. एज ऑफ नाउ वी हैव सीन दैट टू मेक सिंपल सेंटेंसेज ऑफ प्रेजेंट सिंपल टेंस हमें वो फॉर्मूलाज को यूज करना पड़ेगा. उसके साथ मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स देने वाला हूँ. फॉर एग्जाम्पल मैं आपको पढ़ाने के लिए आता हूँ, आई कम टू टीच यू. मैं रोज मूवीज देखता हूँ, आई वॉच मूवीज डेली. सो दिस इज हाउ वी कैन मेक सेंटेंसेज. ऑलराइट, नाउ आई टेल यू हाउ टू मेक नेगेटिव सेंटेंस ऑफ प्रेजेंट सिंपल टेंस. इसके लिए हमें कुछ नहीं करना, हमें वी हैव टू स्टार्ट यूजिंग हेल्पिंग वर्ब जो हमारी थी डू एंड डज. नेगेटिव बनाने के लिए वी हैव टू यूज द वर्ड नॉट, जो बन जाता है डू नॉट. और इसके कॉन्ट्रेक्शन की बात करें सो इट बिकम्स डोंट. हम डू नॉट भी बोल सकते हैं और वी कैन ऑल्सो से डोंट, राइट. अगर हम डज के लाइक नेगेटिव की बात करते हैं सो इट बिकम्स डज नॉट. और इसका भी हमारे पास एक कॉन्ट्रेक्शन है, दैट इज डजंट. Even though you can say does not or you can say doesn't. So we have options to speak. Alright? और मैं आपको बताने वाला हूं कि इनको कहां पर कैसे यूज करने. To make negative sentence, so हम यूज कर सकते हैं लाइक आई डोंट. फॉर एग्जाम्पल आई डोंट गो, वी डोंट लिसन, दे डोंट टीच. इट मीन्स do not is going to use with I, we, you, they. Alright? Whereas, if we talk about does not, so does not is going to use with he does not, she does not, it does not, or any third person singular subject. For example, she doesn't come to me, she doesn't ask questions, he doesn't take online class, he takes offline class. So this is how we got to know that hum simple sentence kaise bana sakte hain. At the same time I have already taught you hum negative sentence kaise banate hain. Let's go for how to make interrogative sentence. Now we will learn how to make interrogative sentence, but let me tell you there are two type of interrogative sentence. First, jiska answer hum yes ya no mein de sakte hain. Second, jisko hume explain karana hota hai. So we are to learn both of these sentences. All right, let's start. Uske liye we have to learn one more method, that is helping verb, subject, main verb, and then we have object. At the end we have to use question mark.
सो ऐसे फॉर्मेट को यूज करने के लिए जिनका आंसर हमें यस या फिर नो में देना पड़ेगा. एंड लेट मी टेल यू, हमारी जो हेल्पिंग वर्ब है वो है डू और डज. ऑलराइट, सो वी कैन सिंपली मेक सेंटेंस लाइक डू यू नो दिस, क्या आप जानते हो. डज शी टेक क्लास, विच मीन्स क्या वो क्लास लेती है. वी कैन ऑल्सो मेक सेंटेंस लाइक डू यू ईट बर्गर, क्या तुम बर्गर खाते हो. डज शी आस्क क्वेश्चंस, क्या वो क्वेश्चंस को पूछती है. सो दिस इज हाउ वी कैन मेक इंटरोगेटिव सेंटेंस टू विच आंसर ईदर वुड बी येस और वुड बी इन नो. अब हम बात करने वाले हैं डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस की, जो इंटरोगेटिव कैटेगरी में ही आते हैं, जिसको बनाने के लिए वी हैव टू यूज डब्ल्यू एच फैमिली. अब आप सोच रहे हो डब्ल्यू एच फैमिली क्या होता है, लेट मी टेल यू. सो टू मेक डब्ल्यू एच फैमिली सेंटेंसेज वी जस्ट हैव टू डू वन थिंग, वी हैव टू एड वन कॉलम, दैट इज डब्ल्यू एच हियर. ऑलराइट, सो टू मेक डब्ल्यू एच फैमिली सेंटेंसेज देर आर मेनी वर्ड्स विच आर नोन एज डब्ल्यू एच. फॉर एग्जाम्पल, what, how, when, where, इनकी मदद से भी हम सेंटेंस को फ्रेम कर सकते हैं. एंड वेन एवर somebody इज गोइंग टू आस्क यू डब्ल्यू एच फैमिली सेंटेंसेज, विच मीन्स आपको आंसर को डिस्क्राइब करना पड़ेगा. फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे बोलना हो कि आप क्या आप क्लास लेते हो, इसको बनाने के लिए आई कैन सिंपली मेक डू यू टेक क्लास. बट इफ आई वॉन्ट टू आस्क आप क्लास कब लेते हो, सो इस सिचुएशन में मेरे को एक डब्ल्यू एच फैमिली लगाना पड़ेगा, दैट इज वेन. सो आई कैन सिंपली यूज वेन डू यू टेक क्लास. फॉर दैट आपको ये फॉर्मूला रिमेंबर करना पड़ेगा. और मैं भी आपको और कुछ सेंटेंसेस दे देता हूं. फॉर एग्जाम्पल, क्या आप बर्गर खाते हो, डू यू ईट बर्गर. आप बर्गर कौन सी शॉप से खाते हो, कौन सी शॉप के लिए हम लगा सकते हैं, विच शॉप, विच शॉप. सो इट इज अ डब्ल्यू एच फैमिली पार्ट. सो हमें डबल इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए वी हैव टू यूज डब्ल्यू एच फैमिली, जो आपके सामने यहां पर है. सो एज ऑफ नाउ आई हैव एक्सप्लेन्ड एवरीथिंग अबाउट प्रेजेंट सिंपल टेंस. मैं आपको यह भी बता चुका हूं कि हम प्रेजेंट सिंपल को कहां पर यूज करते हैं, अपने डेली रूटीन को एक्सप्लेन करते समय, अपने डेली बेसिस पर जो सेंटेंस हम बोलते हैं उनको एक्सप्लेन करते समय वी कैन सिंपली यूज दिस टेंस, सो कॉल्ड प्रेजेंट सिंपल टेंस. मैं आपको सिंपल सेंटेंस बता चुका हूं, हाउ टू मेक नेगेटिव सेंटेंस मैं आपको यह भी बता चुका हूं. इंटर में दो कैटेगरी होती है, सो कॉल्ड सिंगल इंटरोगेटिव सेंटेंस जिसका आंसर हम यस या नो में दे सकते हैं, और डबल इंटरोगेटिव में हम चीजों को एक्सप्लेन करना होता है, इन विच वी हैव टू यूज डब्ल्यू एच फैमिली. होप यू विल लाइक दिस वीडियो, एंड फॉर द मोर वीडियोज यू कैन कनेक्ट विद अस. थैंक यू सो मच. आई एम गोना अपलोड मोर वीडियोज, इट इज जस्ट गोइंग टू बी द सीरीज ऑफ टेंस. थैंक यू.